गाइस, क्या आपके फोन में भी साउंड प्रॉब्लम आ रही है या आपके फोन में कोई भी आवाज नहीं आ रही? तो देखिए, इसके लिए आपको क्या करना है, आपको सबसे पहले अपने फोन की सेटिंग्स में चले जाना है। अब आपको यहाँ पे साउंड एंड वाइब्रेशन वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। अब देखिए, आपको यहाँ पर कुछ वॉल्यूम्स के ऑप्शन दिखेंगे। अगर आपके फोन में ये ऑप्शन बंद है तो आपको यहाँ से इन सारे ऑप्शन को फुल कर लेना है। देखिए, आपको यहाँ पे थोड़ा सा नीचे की तरफ एक साइलेंट मोड का ऑप्शन दिखेगा। अगर आपके फोन में ये ऑप्शन ऑन है तो आपको इस ऑप्शन को भी यहाँ से बंद कर लेना है। और आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिख रहा होगा साइलेंस मीडिया इन साइलेंट मोड, आपको यहाँ से इस ऑप्शन को भी बंद कर लेना है। और देखिए, आपको यहाँ पर एक डू नॉट डिस्टर्ब का ऑप्शन दिखेगा। अगर आपके फोन में ये भी ऑप्शन ऑन है तो आपको यहाँ पे इस पे क्लिक करके इसे यहाँ से बंद कर लेना है। अब देखिए, ये सब सेटिंग्स करने के बाद अब आपको एक बार अपने फोन को रीस्टार्ट कर लेना है। देखिए, जैसे आप अपने फोन को एक बार बंद करके दोबारा से ऑन करोगे, अब आपके फोन में जो भी साउंड की प्रॉब्लम है वो ठीक हो जाएगी।